गुड मॉर्निंग। आज है हमारा डे 2 और आज जैसे मैंने बताया था दूधसागर के लिए हम लोग रेडी हो चुके एंड नाउ इट इज़ अराउंड 6:15 और समथिंग। हम लोग हमारे बस के लिए रुके हैं। बेसिकली हम लोग डायरेक्टली नहीं जा रहे दूधसागर के लिए, हम लोग एजेंट के थ्रू ही हम लोग ने ऑप्ट आउट किया दूधसागर, बिकॉज़ वहाँ पे मैंने बहुत सारे यूट्यूब के वीडियोस भी देखे थे जो इंडिविजुअली गए सेपरेटली विदाउट एजेंट्स एंड ऑल। वो लोग ने स्ट्रगल भी उतना काफ़ी किया है एंड मुझे ये चीज़ स्ट्रगल फ्री करना है, इसीलिए वी ऑप्टेड आउट फॉर द एजेंट वन। सो जिसके थ्रू हम लोग ने ये दूधसागर का ट्रिप प्लान किया है, उनका डिटेल्स मैं आपको डिस्प्ले में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं शेयर करती जाऊँगी, डिटेल्स वगैरह मैं बताऊँगी इंक्लूडिंग हिज कॉन्टैक्ट नंबर, तो इट विल बी ईजी फॉर यू गाइज ऑल्सो। एंड ये ओवरऑल पैकेज हम लोग को पड़ा 1700 में, 1800 करके हो रहा था, बट थोड़ा बहुत डिस्काउंट करके 1700 तक हम लोग को मिला। हम लोग 3 जन 5 बजे अच्छा खासा तैयारी करके हम लोग वहाँ से निकल गए, बट हम लोग कैसा आरंबोल में रुके थे। सो आरंबोल से कलंगुट आने के लिए इट टुक अस ऑलमोस्ट 45 मिनट्स और समथिंग। 5:15 को कुछ निकले और अभी हम लोग पहुँचे। तो आगे का जो कुछ भी जर्नी है वो मैं आपको बताते जाऊँगी। स्टे ट्यून्ड। So let me just share about the other things that are included in this Dudhsagar package. First is your old Goa church and driver uncle ने हमें पहले ही suggest किया था 10 to 15 minutes तक गाड़ी wait करेगी, so people can go in and see the church, but we missed out to cover that. So we thought of visiting the church while coming back, और आते वक्त की route अलग थी, so we couldn't go there. So जब भी आप पैकेज के थ्रू जाओगे, just make sure that you're visiting the old Goa church पहले. एंड सेकेंड इज़ योर दूधसागर, वो लोग डायरेक्टली आपको दूधसागर लेकर जाएंगे. एंड थर्ड आपको स्पाइस प्लांटेशन टूर रहेगा. सो वी हैव स्टॉप्ड इन बिटवीन. अभी हम लोग दूधसागर वाटरफॉल्स के लिए हम लोग को सफारी तो मिल गया है. और हम लोग को यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा पे करने की ज़रूरत नहीं है. आपका फूड हो गया, लंच बुफे मिलेगा यहाँ पे, प्लस सफारी, लाइफ जैकेट, सब कुछ फ़ीस ये पैकेज पे ही इंक्लूडेड है. सो 700 रुपीज़ इंडिविजुअली ये टिकट का चार्जेस लगता है सफारी के लिए पर्टिकुलरली, बट हम लोग ने ऑलरेडी पैकेज में बुक किया है तो हम लोग को वो फ़ीस एक्स्ट्रा पे करना नहीं पड़ेगा. यहाँ पे ऑलरेडी 110 गाड़ियाँ आगे जा चुकी है एंड दैट्स द रीज़न वी हैव टू वेट ओवर हियर. थोड़ा बहुत गाड़ियाँ रिटर्न आएगी देन वी कैन मूव अहेड. तो एक 10-15 मिनट का वेटिंग टाइम रखा है. सो आई विल कीप यू गाइज पोस्टेड. भगवान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के मांडोवी रिवर में प्रिसाइसली ये खूबसूरत सा दूधसागर वाटरफॉल लोकेटेड है और ये इंडिया में टॉलेस्ट वाटरफॉल्स के लिस्ट में भी जाना जाता है. दूधसागर की हाइट ऑलमोस्ट 1017 फीट की है और दूधसागर आप साल में किसी भी सीज़न में विज़िट कर सकते हो, बिकॉज यू विल नेवर फाइंड दिस वाटरफॉल ड्राई. मानसून का इसका अलग ही मज़ा है एंड मानसून में कई लोग ट्रैकिंग का भी रास्ता चूज़ करते हैं एंड दैट श्योरली इज़ वन हेल ऑफ अ ट्रैक.
कितना भी पानी डालो कपड़े में रहेगा, कपड़े में नहीं डाला तो फैल जाएगा। पाउडर से एक झाग नहीं होता है। यहाँ पे देखिए एक ही साथ में हुआ है पाउडर। If you are planning to visit दूधसागर, you must not wait. So जल्दी से प्लान करो, लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने मत भूलना. So see you all soon.